परेल इलाके में एल्फिंस्टन रेलवे स्टेशन पर बने फुटओवर ब्रिज FOB पर शुक्रवार सुबह भगदड़ मचने से 22 लोगों की मौत हो गई। मृतकों में 8 महिलाएं हैं, 39 लोग जख्मी हुए हैं, इनमें 9 महिलाएं भी शामिल हैं। वेस्टर्न रेलवे के मुताबिक लोग बारिश से बचने के लिए FOB पर जमा हो गए और अफवाह की वजह से भगदड़ मच गई। नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हादसे पर दुख जताया है। रेल मंत्री पीयूष गोयल और महाराष्ट्र सरकार के मंत्री विनोद तावड़े KEM हॉस्पिटल पहुंचे। रेल मंत्री ने हादसे की हाई लेवल इंक्वायरी के आदेश दे दिए हैं। महाराष्ट्र सरकार ने मृतकों के परिजनों को 5 लाख मुआवजे का ऐलान किया है। घायलों के इलाज का खर्च भी राज्य सरकार उठाएगी।